गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू द लेयर्स लर्न इकोनॉमिक्स विद अब्दुल हमीद। टुडे विल इन दिस वीडियो विल स्टार्ट ए न्यू चैप्टर, न्यू यूनिट, दैट इज स्टेट ऑफ इंडियन इकोनॉमी ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडेंस। दिस इज फ्रॉम योर पार्ट इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड टुडेस टॉपिक विल बी द फीचर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस। आज आम आलोचना करम स्वाधीनतार समय भारत অর্থনীতির বৈশিষ্ট্য। এইটো হৈছে কি যে স্বাধীনতার কালত ভারতের অর্থনৈতিক অবস্থা কি আছিল, সেই অধ্যায়ের পর আমি আসলে আজি আলোচনা করিম স্বাধীনতার সময়ত ভারতের অর্থনৈতিক ব্যবস্থাসমূহ কেনে ধরনের আছিল। উই নো দ্যাট ব্রিটিশ রুল স্টার্টেড উইথ দ্য কনকোয়েস্ট অফ ব্যাটল অফ পলাসি ইন 1757 एंड लास्टेड फॉर अबाउट 200 ईयर्स। हम लोग सबको पता है कि ब्रिटिश रूल इंडिया पे कब हुआ था, पलासी का बैटल के बाद 1757 के बाद हुआ था, और लगभग 200 साल मतलब इंग्रेज ने हमारा इधर क्या किया था, राजत्व किया था या ब्रिटिश रूल हुआ था। और उस टाइम बेसिकली इंडिया पे क्या होता था, उस ड्यूरिंग दैट पीरियड पॉवर्टी बहुत ज़्यादा था। और उसी बात पे जो प्रोफेसर आरसी दत्त था, वो आरसी दत्त ने एक रिमार्क दिया था, दो इंडिया इज़ नॉट ए पुअर कंट्री थैंक्स टू द ब्रिटिश रूल, इट इज़ ए कंट्री ऑफ पुअर पीपुल। द ब्रिटिश रूल कन्वर्टेड आवर प्रॉस्परस इकोनॉमी इन टू ए बैकवर्ड स्टेगनेंट डिप्लीटेड एंड डिसइंटीग्रेटेड इकोनॉमी। जो ब्रिटिश रूल था, उस ब्रिटिश रूल ने हमारा इकोनॉमी को क्या बना दिया था, अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी, बैकवर्ड इकोनॉमी, स्टेगनेंट, स्लो ग्रोथ रेट ऑफ द इकोनॉमी, डिप्लीटेड, ख़त्म हो जाना, डिसइंटीग्रेटेड, कोई इंटीग्रेशन नहीं था इकोनॉमी के डिफरेंट सेक्टर्स में, वो सब बना दिया था ब्रिटिश रूल ने। और जो ब्रिटिश ने हमारा ऊपर राज किया था, उसको हम लोग बेसिकली कॉलोनियल पीरियड बोलते, कॉलोनियल रूल बोलते। और उस कॉलोनियल रूल का मेन मकसद क्या था, इंडिया वॉज to reduce it into a feeder economy. Feeder economy मतलब the country who will supply the goods materials for the Britishers, as well as British will produce those goods and services and machine made goods and they will again sell in the market. So first they will supply the raw materials, or the India will act as a supplier of the raw materials as well as the market for the final goods and services. So that is called feeder economy for Great Britain's own rapidly expanding industries. ब्रिटिश ने क्या किया था, इंडिया पे कब्जा करके इंडिया क्या करा, इंडिया को एक फीडर इकोनॉमी बना दिया। फीडर इकोनॉमी मतलब जो सिर्फ क्या करते हैं, रॉ मटेरियल्स इंग्लैंड को सप्लाई करते हो, और इंग्लैंड और ग्रेट ब्रिटेन अपना खुद का जगह पे क्या करते हो, सब गुड्स प्रोड्यूस करके कहाँ पे सेल करते, इंडिया पे। तो इंडिया क्या था, एक सप्लायर था रॉ मटेरियल्स और फाइनल गुड्स एंड सर्विस सेल करने का एक मार्केट था, मतलब फीडर इकोनॉमी था बेसिकली। So before going to the features of Indian economy, we have to know what is an economy. Basically, what is an economy? An economy is that structure in which various economic activities related to agriculture, industries, banking, insurance and communications are performed. Or you can see that an economy refers to a particular geographical boundary under which various economic activities are takes place. For example, the various economic activities like the production, consumption, which are also related with agriculture, industries, banking, insurance and communication, etc. So, मतलब एक एरिया जहाँ पे क्या होता है, different economic activities perform होता है, like consumption, investment activities, जो है distribution, ये सब activities एक साथ perform होता है, उसी एरिया को basically, और उस चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, economy. तो ভারতীয় অর্থনীতির বৈশিষ্ট্যসমূহ জনার আগত আমি কি করি বলো, ভারতীয় অর্থনীতি কি সেই বিষয়ে আমি বিশেষকে জনা উচিত। ভারতীয় অর্থনীতি কি সেই বিষয়ে আমি জানিব লাগিব। আসলতে ভারতীয় অর্থনীতির বৈশিষ্ট্য, অর্থনীতি হয়েছে কি, অর্থনীতি হয়েছে কি, এটা নির্দিষ্ট ঠাইত কি করা হয়, সকলো ধরনের সামগ্রিক অর্থনৈতিক কার্যকলাপক কি বলে কয়, অর্থনীতি বলে কয়। এটা নির্দিষ্ট ভূখণ্ডর ভিতর হওয়া সকল ধরনের সামগ্রিক অর্থনৈতিক কার্যকলাপক কি বলে কয়, অর্থনীতি বলে কয়। আর সামগ্রিক অর্থনৈতিক কার্যকলাপ বলিলে বিশেষ করে উপভোগ, তারপর বিনিয়োগ, বিতরণ, এইবিল ব্যবস্থা কি করা যায়, বোঝা যায়। ওকে, সো নেক্সট, বেসিক্যালি Thus, every economy performs two main functions. What are the two main functions? It
every economy performs two main functions. First, it produces various goods and services for satisfying human wants. Second, it provides opportunities of employment and livelihood to the people. It produces various goods and services to satisfy or for satisfying human wants. And secondly, economy provides opportunities of employment and livelihood to the people. কি করা হয় অর্থনীতি এখনের সাধারণত কি করে দুটা কার্য পরিচালিত করে, এটা হয়েছে কি ই বিভিন্ন ধরনের দ্রব্যর হ্যাঁ কি করে উৎপন্ন করাত সহায় করে, লগতে আরো কব পড়া যায় যে বিভিন্ন দ্রব্যর হ্যাঁ উৎপন্ন করে মানুষের অভাব পূরণ করা বলে, লগতে কি করা হয় মানুষক কি করা হয় নিয়োগের সুবিধা দিয়া হয় বা নিয়োগের সুযোগ দিয়া হয় যাতে মানুষ কি করে পড়ে নিজের জীবন ধারণ নির্বাহিত করে পড়ে বা জীবন নির্বাহ করব পারে। এই দুটো হচ্ছে মেইন আসলতে কি যিকোনো অর্থনীতির কার্য। নাও ইকোনমিক অ্যাক্টিভিটিস পারফর্মড ইন অ্যান ইকোনমি ক্যান বি ক্লাসিফাইড ইন থ্রি সেক্টরস। যে ইকোনমিক অ্যাক্টিভিটিস হে যে পারফর্ম করতে হয় কর ইকোনমি ওর উস ইকোনমি কো বেসিক্যালি কি আকারতে থ্রি টাইপসে আমলোক ডিভাইড কর সকতে, প্রাইমারি সেক্টর, সেকেন্ডারি সেক্টর, টারশিয়ারি ওর সার্ভিস সেক্টর। কই ভি ইকোনমি কো আমলোক বেসিক্যালি ক্লাসিফাইড করতে ইনটু থ্রি সেক্টর, প্রাইমারি, সেকেন্ডারি অ্যান্ড টারশিয়ারি। ওকে, নাও উইল ডিসকাস দ্য মেইন ফিচার্স অফ ইন্ডিয়ান ইকোনমি। হোয়াট আর দ্য ফিচার্স? দ্য ফার্স্ট ওয়ান ইজ কলোনিয়াল ইকোনমি, ঔপনিবেশিক অর্থনীতি। এট দ্য টাইম অফ ইন্ডিপেন্ডেন্স ইন্ডিয়ান ইকোনমি ওয়াজ হ্যাভিং দ্য স্ট্যাটাস অফ কলোনিয়াল ইকোনমি। কলোনিয়াল ইকোনমি রেফার্স টু দোজ ইকোনমি হুইচ আর গভর্নড বাই ফরেন রুলার্স, হুইচ আর গভর্নড বাই ফরেন রুলার্স অ্যান্ড অল ইকোনমিক পলিসিস অ্যান্ড ডিসিশনস আর টেকেন বাই দ্য রুলার কান্ট্রি। During that period, during the on the eve of independence, India was ruled by whom? Ruled by the Britishers. So that is called the colonial economy, because any kind of policies as well as decisions are made by Britishers or made by the British people during that period. So that's why that economy are basically called colonial economy. And India was basically what supplying the raw materials for the fast growing British industries and was also ready for market for the machine made British goods. Basically colonial economy matlab kya hota hai, jo economy kya hota hai dusra country rule karta hai kisi ka upar, aur koi bhi economic decisions ho ya policy ho wo jo ruler country hota hai ya jo foreign country jo rule karta hai wo kya karte hai lete hai. Aur India bhi us time colonial economy tha on the time of independence, kyunki us time India ko kisne govern kiya tha? British ne. और इंडिया बेसिकली क्या करते थे, इंग्लैंड के लिए रॉ मटेरियल्स, इंग्लैंड का इंडस्ट्रीज के लिए रॉ मटेरियल सप्लाई करते और इंग्लैंड को जो गुड सेल करने के लिए उसका मार्केट के हिसाब से काम करते थे, उसको बोलते हैं बेसिकली क्या कॉलोनियल इकोनॉमी। भारत और जो अर्थनीति है ब्रिटिश और हमारे अर्थनीति उपनिवेशिक अर्थनीति है, उपनिवेशिक अर्थनीति माने जी अर्थनीति गढ़ा है विदेशी দ্বারা শাসিত হয় বা যর্থনৈতিক বা যখন বিদেশীয় শাসন করে আর সকল ধরনের অর্থনৈতিক নীতি নিয়ম আর সিদ্ধান্ত সেই বিদেশী দেশখনে বা সেই শাসনকারী দেশখনে কি করে নির্ধারণ করে, তে অর্থনীতিকে বেসিক্যালি কি বলে কয় উপনিবেশিক অর্থনীতি বলে কোয়া হয়। যো নেক্সট ফিচার আছে ওকে সেমি ফিউডেল ইকোনমি, অর্ধ সামন্তবাদী। ফিউডেল মতলব কে হতো? ফিউডেল মতলব জমিনদার সিস্টেম, যা পে কে ল্যান্ডলর্ড রেগা ওর টিনেন্ট ফার্মার লাগা, মতলব যে জমিনদার হোগা ও লোক কা আন্ডার পে কে হোগা যে ল্যান্ডলর্ড রেগা ওর ল্যান্ডলর্ড কা আন্ডার পে কুছ টিনেন্ট ফার্মার রেগা যে কে করেগা উস জায়গা পে কাল্টিভেট করেগা। সো সেমি ফিউডেল ইন্ডিয়ান ইকোনমি টাইম সেমি ফিউডেল থা, পুরা ফিউডেল ভি নেই থা। সেমি ফিউডেল মতলব কিসলি ইয়ে সেমি ফিউডেল হে, এক তরফ সে কে হওয়াতা থা ও যে জমিনদারি সিস্টেম, ও জমিনদারি সিস্টেম অ্যাবলিশ করকে মতলব বেসিক্যালি যে ল্যান্ডলর্ড টিনেন্ট ও এস্টাবলিশ কিয়া থা, মতলব মাটি আগর কিসিকে ল্যান্ডলর্ড কা পাশে লেকে ইংরাজ কা টাইম মে কিয়া থা আন্ডার জমিনদার কা আন্ডার পে কিয়া হতা থা উসকো কাল্টিভেট কিয়া যাতা ওর হাই রেট অফ লগন ইম্পোস্ট হতা থা উসকা উপর। দেখো এগ্রিকালচার সেক্টর ওর দুসরা সেক্টর কিয়া থা মডার্ন ইন্ডাস্ট্রিজ ওয়ার এস্টাবলিশ পার্টিকুলারলি ইন দ্য মিডল অফ 19th সেঞ্চুরি অ্যান্ড দাস প্রমোটেড ক্যাপিটালিজম। সো এক তরফ কে হতা থা এগ্রিকালচার সেক্টর পে উপর জোর দিয়া থা জিসকা উপর মতলব টিনেন ফার্মা থা, মতলব মাটি কা পট্টা নেই থা লেকিন মাটি পে কে করতে কাল্টিভেট করকে গভর্নমেন্ট ওর ব্রিটিশ কো মতলব ব্রিটিশ কো লগন দেনা হতা থা ওর ব্রিটিশ বহুত কে করতে উস টাইম জুলুম ইয়া এক্সপ্লয়েট করতে থে কাল্টিভেটার্স কো।
और दूसरा तरफ क्या कर रहे थे, इंडियन को बोलते थे, मतलब इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट कर रहे थे। तो एक तरफ एग्रीकल्चर को इस प्रमोट कर रहे थे, दूसरा तरफ इंडस्ट्रीज़ को। तो इसको बोलते हैं सेमी फ्यूडल इकोनॉमी, मतलब प्रमोटिंग एग्रीकल्चर एज वेल एज प्रमोटिंग कैपिटलिज्म और इंडस्ट्रियल सेक्टर, इसको बोलते हैं सेमी फ्यूडल इकोनॉमी और द সামন্তবাদী। আমি যেতিয়া সামন্তবাদী কম, সামন্তীয় মানে যত জমিদারী সিস্টেম থাকিব বেসিক্যালি, আর দ অর্ধ সামন্তবাদী মানে যত জমিদারীও থাকিব লগতে সরকারি হস্তক্ষেপও থাকিব, এই দুটাক অর্ধ সামন্তবাদী বলি কোৱা হব। সো দ্য নেক্সট ফিচার অফ ইন্ডিয়ান ইকোনমি অন দ্য টাইম অফ ইন্ডিপেন্ডেন্স ইজ স্টেগনেন্ট ইকোনমি, স্থবির অর্থনীতি। ডিউরিং ব্রিটিশ রুল দ্য ইকোনমি ওয়াজ স্টেগনেন্ট অর দ্য গ্রোথ রেট অফ দ্য ইকোনমিজ ওয়াজ স্লো, অ্যান্ড স্টেগনেন্ট ইকোনমি ইজ ওয়ান হুইচ ইজ গ্রোয়িং এট এ ভেরি লো রেট। द कॉलोनियल गवर्नमेंट क्या कभी ये एफर्ट भी नहीं दिया था, मतलब क्या नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट करने का। इंडिया में पहला आदमी जो नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट किया था वो था दादाभाई नौरोजी। वो 1867-68 में इंडिया का नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट किया था। एंड उसका दादाभाई नौरोजी का हिसाब से क्या होता था, उस टाइम नेशनल इनकम था 340 करोड़ ओनली, एंड जो पर कैपिटा इनकम था, पर कैपिटा इनकम होता है ओनली 20 रुपीज़ पर एनम था पर कैपिटा इनकम। पर कैपिटा इनकम बेसिकली कैसे कैलकुलेट करता है, नेशनल इनकम डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन ऑफ द कंट्री, जो देश का टोटल नेशनल इनकम है और टोटल पॉपुलेशन उसको डिवाइड करके जो मिलता है उसको पर कैपिटा इनकम बोलते हैं, माथा पीस हुआ है। ओके, एंड उस टाइम स्टेगनेंट था और ब्रिटिश ने कभी भी ये कैलकुलेट नहीं किया था नेशनल इनकम या पर कैपिटा इनकम, वो कभी भी कैलकुलेट नहीं किया था क्योंकि और इकोनॉमी इतना स्लो ग्रोथ रेट था। स्लो ग्रोथ रेट बेसिकली स्लो ग्रोथ रेट क्यों था, क्योंकि उस टाइम इंडिया मेनली जो एग्री पैटर्न था, ऑक्यूपेशनल पैटर्न या सब लोग ज़्यादातर करके क्या था, एग्रीकल्चर सेक्टर पर डिपेंड था। तो एग्रीकल्चर सेक्टर पर बेसिकली डिपेंड था और जो इकोनॉमी है वो एग्रीकल्चर सेक्टर डोमिनेंट था, और उसकी वजह से मेनली सिंस एग्रीकल्चर सेक्टर पे ज़्यादातर फोकस था सबका, तो क्या था, इकोनॉमी ग्रोथ रेट स्लो था और जिसको बोलते हैं स्टेगनेंट इकोनॉमी। द नेक्स्ट फीचर इज अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी, अखमियात अंडर डेवलप्ड और बैकवर्ड इकोनॉमी, और इकोन से द बैकवर्ड इकोनॉमी, पिछपरा अर्थनीति बा अनुन्नत अर्थनीति बुली कहे। ब्रिटिश रूल का टाइम पे क्या था, इंडियन इकोनॉमी अंडर डेवलप्ड एंड बैकवर्ड था। अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी मतलब किसको हम लोग अंडर डेवलप या बैकवर्ड बोलते हैं, जिसका क्या होता है पर कैपिटा इनकम लो रहता है और जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, जिस इकोनॉमी का क्या होता है, जिस कंट्री का लोगों का पर कैपिटा इनकम कम है और लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जो लोग कैसे जीते वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी लो होता है, उसको हम लोग बोलते हैं क्या होता है, अंडर डेवलप्ड या बैकवर्ड इकोनॉमी बोलते हैं। लोग सिर्फ जी सकते हैं, मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल लेड ए मेजरेबल लाइफ, एंड ड्यूरिंग दैट पीरियड बैकवर्ड इकोनॉमी इसलिए होता क्योंकि इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर दोनों बैकवर्ड था उस टाइम, दैट पीरियड पे, ऑन द टाइम ऑफ इन द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस और ऑन द इन द ईव ऑफ इंडिपेंडेंस, तो उस टाइम था, इसलिए ये अंडर डेवलप्ड एंड बैकवर्ड इकोनॉमी था। यहाँ पे कुछ रीज़न है कि व्हाई द इकोनॉमी वॉज अंडर डेवलप्ड और बैकवर्ड ड्यूरिंग दैट पीरियड, किस और किस चीज़ से हम लोग को ये पता चलता है कि अंडर डेवलप्ड क्या था, क्यों था और कैसे हम लोग बोल सकते हैं कि उस टाइम अंडर डेवलप था। फर्स्ट वन किया था लॉ, पर कैपिटा इनकम बहुत लॉ था। 1950-50 में ये रुपीज़ कितना था, ओनली 1200 पर कैपिटा इनकम जो था। नेक्स्ट वन क्या था, जो लिटरेसी रेट है वो बहुत ही कम था, लिटरेसी रेट कम था, डेट रेट भी ज़्यादा था और बर्थ रेट भी ज़्यादा था। 1947 में 17% ओनली 17 दैट इज 17% टोटल पॉपुलेशन का 17% सिर्फ लिटरेट था, और जो बर्थ रेट था वो था 45.2 पर थाउजेंड में 45.2 जो है वो बर्थ रेट था, और डेट रेट था 40 पर थाउजेंड रेस्पेक्टिवली, और डेट रेट कितना था 45.2। तो हाई बर्थ रेट था, हाई डेट रेट था, और जो लिटरेसी रेट बहुत कम था, इसकी वजह से हमारा जो इकोनॉमी उस टाइम बैकवर्ड और डेवलप था। और इससे भी पता चलता है कि ड्यूरिंग दैट पीरियड और इकोनॉमी वॉज अंडर डेवलप्ड और बैकवर्ड। और एक क्या हो सकता है, ड्यूरिंग दैट पीरियड ब्रिटिश का उस जमाने में कॉलोनियल पीरियड में क्या था,
मैक्सिमम जो हमारा लोग आउट ऑफ अगर 7 में 6 बंदा या पॉपुलेशन इस तरह था जो गांव में वर्क करता था। अगर 1947 का बात किया जाए, 1947 में सिर्फ 14% लोग ही टाउन में रहते थे, बाकी 86% नियर अबाउट गांव पे रहते। तो हमारा इकोनॉमी बैकवर्ड और डेवलप था, इससे पता चलता है, और इसकी वजह से भी बैकवर्ड और डेवलप था। और एक क्या हो सकता है जो कम्प्लीटली क्या था, कोई भी अगर मशीनरी इक्विपमेंट या कुछ मॉडर्न टेक्नोलॉजी हमको चाहिए तो कंट्री वॉज वेरी मच डिपेंडेंट ऑन फॉरेन कंट्रीज। सो दैट्स वाई यू कैन से दैट कंट्री वॉज ऑलमोस्ट कम्प्लीटली डिपेंडेंट ऑन अदर कंट्रीज फॉर प्लांट एंड मशीनरी नीडेड फॉर डेवलपमेंट। डेवलपमेंट के लिए जो भी मशीनरी चाहिए या कुछ रॉ मटेरियल चाहिए, इक्विपमेंट चाहिए, वो सब में क्या होता है, हमारा कंट्री दूसरों देशों का बहुत डिपेंड था। तो इससे पता चलता है हम लोग कितना अंडर डेवलप्ड और बैकवर्ड थे उस टाइम पे। ठीक है, आज हम लोग यहाँ पे कितना फीचर डिस्कस किया, एक था अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी, स्टेगनेंट इकोनॉमी, सेमी फ्यूडल और कॉलोनियल। चार इस वीडियो में हम लोग चार फीचर्स डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट वीडियो में और भी इसका और भी फीचर्स होगा, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, सो आज का जो टॉपिक डिस्कस किया उससे ये शॉर्ट क्वेश्चन हो सकते हैं बेसिकली। व्हाट इज इकोनॉमी, व्हाट आर द मेन सेक्टर्स ऑफ एन इकोनॉमी, व्हाट इज कॉलोनियल इकोनॉमी, एंड हु वाज द फर्स्ट पर्सन टू कैलकुलेट नेशनल इनकम ऑफ इंडिया। ये बेसिकली जो हो क्वेश्चन नंबर 4 है, ये बहुत कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आता है, सिर्फ इकोनॉमिक्स में नहीं, बहुत सारा कॉम्पिटिटिव स्टेट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और नेशनल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आता है। ठीक है, ओके, थैंक यू।